नमस्कार साथियों, वंदे गो मातरम। मैं वैद्य हरिराम मेरे YouTube चैनल वैद्य हरिराम पंचगव्य में आप सभी का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। साथियों, आज के मौसम में ज़्यादातर छोटे बच्चों को खांसी जुकाम की समस्या बहुत रहती है, तो आप लोगों को डॉक्टर के पास लेकर भागते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। वो हर वस्तु लगभग 99% अपने घरों में रहती है। बच्चे को चाहे वो 3 महीने का हो, चाहे वो 6 महीने का हो, चाहे वो 2 साल का हो, उनके लिए एक रामबाण नुस्खा बताऊंगा मैं आपको। जिस भी बच्चे को खांसी जुकाम बुखार ने घेर लिया है, उनको क्या करना है, 1 चम्मच शहद, देसी शहद लेना है, 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच नींबू का रस, तीनों को आपस में मिला लें। मिलाने के बाद आधा चम्मच, बिल्कुल छोटे जो बच्चे हैं उनको चम्मच का चौथा हिस्सा दिन में 3 बार दे सकते हैं। थोड़ा बड़ा है उसको आधा चम्मच दिन में 3 बार दें। और जो 14 साल से ऊपर है उसको 1-1 चम्मच दिन में 3 बार दें। और जो उससे भी बड़ा है, यौवन अवस्था है, 20-22 साल का है, उसको 2-2 चम्मच दिन में 3 बार दे सकते हैं साथियों। तो ये देने से आपका 3 ही दिन में ठंड का लगना, खांसी होना, जुकाम होना या नाकों में पानी आना, या काफ़ी लोगों को बार बार छींकें आती रहती हैं, उसमें भी अगर हम इसको लंबे समय तक देते हैं तो उसमें भी बहुत फ़ायदा करेगा। यानी जिसको नज़ला भी बोल देते हैं हम, तो उसमें 100% फ़ायदा होगा साथियों। हमारा आजमाया हुआ नुस्खा है ये, आप एक बार आजमा कर देखें। आगे जीवन में आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये हमारा वादा है। ध्यान रहे, ठंडी चिकनी चीज़ न लें। पानी को गर्म करके ठंडा होने पर पिएं, पानी ज़्यादा पिएं, सुपाच्य भोजन करें। धन्यवाद।